तो दोस्तों आप लोग कैसे हैं? मुझे उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों अगर आप एक यूट्यूबर हैं, अगर आप भी अपने यूट्यूब वीडियोस में साउंड इफेक्ट लगाना चाहते हैं तो आज के वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन होने वाला है। क्योंकि आज मैं बताने जा रहा हूं आप लोग कैसे कहां से साउंड इफेक्ट डाउनलोड करके आप अपने यूट्यूब वीडियोस में लगा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। और हाँ दोस्तों, और एक बात, मेरे चैनल पर 2 गिवअवे कॉम्पिटिशन चल रहा है। अगर आप भी इन दोनों गिवअवे कॉम्पिटिशन में भाग लेना चाहते हैं तो फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। साथ ही साथ में आप लोगों को लाइक, कमेंट और शेयर भी जरूर करना होगा। तो दोस्तों वीडियो को लंबा न करते हुए, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पल्लव, आप देख रहे हैं टेक्निकल पल्लव। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं आप लोग कैसे YouTube से साउंड इफेक्ट डाउनलोड करके आप अपने YouTube वीडियोस में लगा सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आप लोगों को अपने मोबाइल पर गूगल क्रोम ओपन कर लेना होगा। इसके बाद दोस्तों अगर आपके मोबाइल पर डेस्कटॉप साइट ऑन नहीं है तो ऊपर में देखिए 3 डॉट दिया हुआ है, आप लोगों को यहाँ पर टैप करके डेस्कटॉप साइट को ऑन कर लेना होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर सर्च बार में टाइप करना होगा youtube.com और गो का आइकन में आप जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों ऐसे का इंटरफेस चलाएगा आप लोगों के सामने। देखिए यहाँ पर देखिए आपका चैनल का जो लोगो है दाएं तरफ ऊपर में शो हो रहा है। सिंपल से यहाँ पर टैप करके यूर चैनल में क्लिक कर देना होगा। तो जैसे आप यूर चैनल में क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर देखिए एक है कस्टमाइज चैनल और दूसरा है मैनेज वीडियोस। आप लोगों को कस्टमाइज चैनल में जैसे आप क्लिक करेंगे दोस्तों ये डायरेक्ट आप लोगों को YT स्टूडियो में लेकर जाएगा। देखिए थोड़ा धीरे से आ रहा है। तो यहाँ पर देखिए बाएं तरफ देखिए बहुत सारा ऑप्शन आप लोगों के सामने आ गया है। यहाँ पर देखिए एक म्यूजिक का आइकन दे रखा है बाएं तरफ। जैसे आप थोड़ा नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे आप लोग को यहाँ पर क्लिक कर देना होगा। तो जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे दोस्तों देखिए बहुत सारे यहाँ पर फ्री म्यूजिक, साउंड इफेक्ट और स्टेप भी है। तो यहाँ पर देखिए फास्ट में है फ्री म्यूजिक। आप यहाँ से बहुत सारा यूट्यूब से फ्री म्यूजिक लेकर भी आप अपने यूट्यूब वीडियोस में लगा सकते हैं। और यहाँ पर साउंड इफेक्ट भी है देखिए। तो चलिए दोस्तों एक साउंड इफेक्ट प्ले करके आप लोगों को मैं दिखाता हूँ सिर्फ समझाने के लिए। यहाँ पर देखिए किड्स प्लेइंग देखिए, और भी है फैक्ट्री बैकग्राउंड देखिए, ट्रक ड्राइविंग इन पार्किंग स्ट्रक्चर। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए जैसे आप यहाँ पर प्ले करेंगे दोस्तों दाएं तरफ देखिए डाउनलोड का ऑप्शन आ गया है। आप लोगों को डाउनलोड में क्लिक कर देना होगा। तो जैसे आप क्लिक करेंगे दोस्तों ये डाउनलोड हो जाएगा। देखिए यहाँ पर डाउनलोड हो गया है। और भी यहाँ पर बहुत सारा आप लोगों को साउंड इफेक्ट्स मिल जाएगा। आप यहाँ से डाउनलोड करके अपने यूट्यूब वीडियोस में भी लगा सकते हैं। बहुत सारे प्रोफेशनल यहाँ से ही साउंड इफेक्ट लेकर अपने वीडियोस में लगाते हैं। तो दोस्तों आप ऐसे ही यूट्यूब से साउंड इफेक्ट डाउनलोड करके आप अपने यूट्यूब वीडियोस में लगा सकते हैं। तो आप ऐसे ही YouTube से साउंड इफेक्ट डाउनलोड करके आप अपने YouTube वीडियोस में लगा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों अगर वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। क्योंकि मैं रोजाना ऐसा ही वीडियो आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। और हाँ दोस्तों और एक बात, मेरे चैनल पर 2 गिवअवे कॉम्पिटिशन चल रहा है। अगर आप भी इन दोनों गिवअवे कॉम्पिटिशन में भाग लेना चाहते हैं तो फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। साथ ही साथ में आप लोगों को लाइक, कमेंट और शेयर भी जरूर करना होगा। तो दोस्तों तब तक के लिए आप लोग घर पर रहिए और सुरक्षित रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।